अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है उमर फ़ारूक और आप देख रहे हैं 3 स्टार रेफ्रिजरेटर चैनल। आज हम आपको बताएंगे फ्रिज की डेंटिंग पेंटिंग का मुकम्मल तरीका और इसे कैसे पेंट करते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो वॉच करें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। बहुत शुक्रिया।